नमस्कार वाला विद्यार्थी मित्रों। तो मित्रों आपने स्वाधी 6.2 विषय अगाउना लेक्चर में चर्चा करी थी, बराबर। तो आजना लेक्चर में आपने वर्ग अने वर्गमूल विषय अभ्यास करीशू, बराबर। तो वर्गमूल एटले शू हिसाब से स्पष्ट ख्याल पहला तो होवो जरूरी है, बराबर। तो कि वर्गमूल एटले कि आपणे कोईपण बे एवी संख्या ने वडे गुणवाथी आपणे जो आपणे वर्गमूल एटले शू थाय के कोईपण बे समान संख्याओने गुणवाथी मळती संख्याने ते संख्याने वर्गमूल कहेवाय, बराबर। व्याख्या लखी सके पण आपणे व्याख्या नथी लखता। अहीं जो 15 छे, 15 गुणिया 2, 15 बाय 2 स्तंभ केवी संख्या छे, तो बे संख्या समान छे, बराबर। तो बेनो गुणाकार शुं थशे, तो 225 थशे। तो आपणे केवुं होय के 225 नुं वर्गमूळ शुं थाय, तो के 225 नुं वर्गमूळ 15 थाय, बराबर। એટલે કે આમાંથી એક સંખ્યા સંખ્યા થાય, બરાબર। તો આપણે વર્ગમૂળની વ્યાખ્યા કહી શકાય કે બે સમાન સંખ્યાઓને ગુણવાથી મળતી સંખ્યાને સંખ્યાનું વર્ગમૂળ એ ગમે તે એક સંખ્યા હોઈ શકે, જે આપણે ગુણાકાર કર્યો તે, બરાબર। તો આ 15નું વર્ગમૂળ શું, 15નો વર્ગ શું થાય, 225 થાય। પણ 225નો વર્ગ શું થાય, તો કે 225નું વર્ગમૂળ 15 થાય, બરાબર। એટલે કે એવી બે સમાન સંખ્યા હોય કે જેનો ગુણાકાર થતો હોય, તો તેને શું કે તે સંખ્યાનું વર્ગમૂળ કહેવાય। જેમ કે જોઈએ તો 25નું વર્ગમૂળ છે, બરાબર। 25નું વર્ગમૂળ આપણે અહીંયા શોધવું છે। હા, તમને ખબર છે, હવે 25 માટે આપણે એવી બે સંખ્યા ગોતવાની કે જેનો ગુણાકાર 25 થાય, પણ સંખ્યા કેવી હોવી જોઈએ, સંખ્યા સમાન હોવી જોઈએ। તો એવી કઈ સંખ્યા છે, તો એવી 5×5 છે, તો 5×5 છે, બરાબર। આ બે 25નું ભાગ પહેરા, બે સમાન સંખ્યા આવી, તો 25નું વર્ગમૂળ શોધવું હોય તો 25નું વર્ગમૂળ શું થાય, તો કે 25નું વર્ગમૂળ 5 મળે, ખ્યાલ આવ્યો। આ મળેલું 25નું વર્ગમૂળ, પછી આપણે જોઈએ 36 જોઈએ, તો કે 36 છે, 36 તો આપણે વર્ગમૂળ 36 તમે વર્ગમૂળ શોધ્યું હોય, બરાબર। તો પહેલાં આપણે 36ને એવા બે ગુણાકાર શોધવા, એવી સંખ્યા ગુણાકાર શોધવા પડે કે જે બે સંખ્યાનો ગુણાકાર 36 થતો હોય। તો એવી કઈ બે સંખ્યા છે જેનો ગુણાકાર 36 થાય, તો 6×6 એટલે 6×6, બરાબર। માટે શું થાય, તો માટે 36નું વર્ગમૂળ શું થાય, તો 36નું વર્ગમૂળ 6 થાય, બરાબર। હજી આપણે એવું એક્ઝામ્પલ જોઈએ, જોવા હોય તો આપણે એમ કીધું હોય કે 49નું વર્ગમૂળ શોધો, 49નું વર્ગમૂળ શોધો, વર્ગમૂળ શોધો, બરાબર। તો પહેલાં આપણે 49ના એવી આપણે એવી સંખ્યા ગોતવાની કે બે સંખ્યાનો એવી બે સંખ્યા ગોતવાની કે જેનો ગુણાકાર 49 થાય, બરાબર। તો એ બે સંખ્યા કઈ છે, તો એ બે સંખ્યા 49 થાય, તો એમ બરાબર થયું। તો હવે 49નું વર્ગમૂળ શું થાય, તો 49નું વર્ગમૂળ 7 થાય, બરાબર। તો આ રીતે આપણે વર્ગમૂળ સંખ્યા શોધી શકાય, બરાબર। તો આ હતી પહેલી વર્ગમૂળ સંખ્યા શોધી શકાય, પહેલી રીત, બરાબર। તો હવે એના પછીની રીત આવે છે કે પુનરાવર્તિત બાદબાકીની મદદથી શોધવું, બરાબર। પુનરાવર્તિત બાદબાકીની મદદથી વર્ગમૂળ શોધવું, એના વિશે આપણે જોઈએ। હા, પેલા નવો મુદ્દો આવે છે કે બીજું પ્રકાર આવે ગોતવાનું, તો કે પુનરાવર્તિત બાદબાકી કે એની મદદથી વર્ગમૂળ શોધવું, બરાબર, વર્ગમૂળ શોધવું। એટલે કે પુનરાવર્તિત બાદબાકી, તમને ખબર છે કે કદાચ આપણે કોઈપણ સંખ્યા શોધવી હોય, કોઈપણ આપણે સંખ્યાનો સરવાળો કરવો, જેમ કે કરો, તમે યાદ છે કે આપણે પ્રથમ એન પ્રાકૃતિક સંખ્યાનો સરવાળો કરવો, તેના માટે સૂત્ર શું છે, તો કે એન સ્ક્વેર સૂત્ર છે, બરાબર। એન સ્ક્વેર, તો એન સ્ક્વેર મતલબ આપણે કેવી રીતે દર્શાવીએ, એન સ્ક્વેરનું સૂત્ર થાય છે, પ્રથમ રજૂઆત, બરાબર। તો આપણે એકથી સંખ્યા એકથી શરૂઆત કરીએ, તો ક્રમિક એકી સંખ્યાના સરવાળા સ્વરૂપે આપણે તેને રજૂ કરી શકાય છે, બરાબર। તો આને બાદબાક કરવું, તો આપણે સરળ મજાને સરસ મજાને કે ઉદાહરણ દ્વારા આપણે કરીએ, બરાબર। તો આ 25 છે 25, તો આ 25 છે 25, એનું છે ને મારે વર્ગમૂળ શોધવું છે, બરાબર। તો આપણે પુનરાવર્તિત બાદબાકી દ્વારા છે ને આપણે એનું વર્ગમૂળ શોધીએ, બરાબર। તો અહીંયા લઈએ આપણે પહેલું, તો કે 25માંથી પહેલે છે ને આપણે એક બાદ કરીએ, એટલે શું મળશે આપણને, તો કે 24 મળશે, આટલું ખ્યાલ આવ્યું। પછી બીજું જોઈએ આપણે, તો આ ચોવીસમાંથી આપણે બે બાદ કરીએ, તો કેટલા વધશે, તો કે 22 વધશે, બરાબર। હા, 22 છે 22. ત્રીજું જોઈએ આપણે, તો કે 22માંથી આપણે 3 બાદ કરીએ, બરાબર, તો શું મળશે, તો કે 19 મળશે, બરાબર। હવે આપણે જોઈએ
तो कि चौथु जो है तो ओगनीस में अपने सॉरी अपने एक ही संख्या बात करवा हमेशा याद रखो कि एक ही संख्या बात करवा एक ही संख्या थी अँ मैं बेकी संख्या लीजिए अँ के संख्या आशे तो अँ एक ही संख्या आश्ले शूँ आ त्राण आ एक चौबीस में थी हाँ आप चौबीस में थी के त्राण जाए के वे तो एक बराबर हमें अँ आप शूँ करवा तो एक आप के बात करवा तो एक एक संख्या एक संख्या क्या आना पता पची तो एक पांच बात करवा पड़े तो एक पांच बात करें के वे तो सोर वे बराबर ख्याल आयो हाँ आप सोर में बीजी एक संख्या बात करिए सोर में बीजी एना पी एक संख्या कई आश तो सात आश सोर में सात जाए के वे तो सोर में सात जाए कि नौ वे बराबर हाँ पांच में जो तो हमें नौ आया था नौ नौ में एना पी नौ आप एक संख्या जुए तो जब शूँ हे नौ में नौ जाए जीरो वे तो आम तब जो सको पच्चीस वर्ग में शूँ जो आप पच्चीस वर्ग में शूँ थे तो एक बे त्रण चार ने पांच ए पांच घटक सुधी आप पुनरावृत्ति बाद बाकी कर सकिया एट पच्चीस वर्गमूल शूँ थाय तो कि पच्चीस वर्गमूल पांच थाय वर्गमूल ने अपने आ संख्या वे दर्शा बराबर ख्याल आयो हजी तक कदा स्पष्ट ख्याल ना हो तो हजी आप एक उदाहरण लै लीए तो अँ आप आगे ओगन पचास वर्गमूल शोधी बराबर ओगन पचास वर्गमूल ओगन पचास वर्गमूल शोध पहले आप लीए तो ओगन पचास में आप एक बात करिए एक ही संख्या बात करिए प्रथम एक ही संख्या कई है तो एक आए एक बात करिए जवाब शूँ अड़तालीस आ हाँ जो जवाब आयो है बीजा में बीजा क्रम में लगी लीए आप तो अड़तालीस लीए अड़तालीस में बीजी एक ही संख्या तो बीजी एक ही संख्या कई आ त्रण आ तो जवाब शूँ आ अड़तालीस में त्रण जाए कि पिस्तालीस आ बराबर आ बे थी तो आप तीज आग हाँ जो अड़तालीस से पिस्तालीस आया पिस्तालीस पिस्तालीस में तीज एक ही संख्या बात करिए तो तीज एक ही संख्या कई आ तो पिस्तालीस आ सॉरी पांच आश पांच पांच पिस्तालीस में पांच जाए के तो चालीस वे आ तीज थे चौथु जो तो कि पिस्तालीस चालीस है चालीस एना आप चौथी एक ही संख्या बात करिए शूँ हो तो चालीस ओछा सात बराबर शूँ मैं अँ अपन तो कि चालीस में सात जाए के वे तो सातरीस वे आ तीज थे चौथु जो आप तेतरीस में बात करिए तो पीछे एक संख्या कई आना पी सात पी एक संख्या आव आ बात बात करिए तो शूँ मैसे तो चौबीस मैसे बराबर हजी आगे जो छठी जो है तो जो आप चौबीस से चौबीस एना आप एक ही संख्या बात करिए एक ही पीछे एक ही संख्या क्या आश तो अगर आश तो पी आप जवाब शूँ मैं चौबीस में अगर जाए के वे तेर वे आप सातमू जो है तो किर में आप अगर अगर पीछे एक ही संख्या क्या आए तो तेर आए तेर में तेर बात करिए जवाब शूँ हे शून्य आश हाँ तब जी सको कि आप के संख्या वे पुनरावर्तित कर सकिया ओगन पचास ने कितनी संख्या वे अपने पुनरावर्तित कर जब शून्य मिलू तो कि एक बे त्रण चार पाँच छ ने सात तो आम ओगन पचास वर्गमूल शूँ थाय तो ओगन पचास वर्गमूल आम सात थाय तो आ शूत तो कि आ पुनरावर्तित बादबाकी मदद की वर्गमूल आप शोधी सकते आ बी समझा कोईपण संख्या अपी लो संख्या बराबर एना आप कोईपण एक ही संख्या बात करवा पी जे जवाब मिले एना पाची बीजी एक ही संख्या बात करवा हाँ जे जवाब मिले एना पाची तीज एक ही संख्या बात करवा प्रक्रिया सतत त्या सुधी चालू रखवा ज्यां सुधी आपने जवाब जीरो न मिले जवाब जीरो मिली जाए तो आप के परिणाम सुधी चाले अपने गणी ले संख्या अपने वर्गमूल मिली जाए बराबर तो आत पुनरावर्तित संख्या पुनरावर्तित बादबाकी मदद की वर्गमूल शोधव बराबर तो एना हमें एना पीछे आ जाए कि अविभाज्य अवयवनी मदद की वर्गमूल शोधव आप जाइए आप एना पीछे रीत आए कि अविभाज्य संख्या की मदद की वर्गमूल शोधव बराबर मुद्दो नवो लखे अँ अविभाज्य अविभाज्य अवयवनी मदद थी अविभाज्य अवयवीकरण की मदद थी अवयवीकरण करणनी मदद थी वर्गमूल शोधू बराबर जोईए आपणे हाँ शूँ कहे अविभाज्य अवयवीकरण की मदद थी वर्गमूल शोधू तमने पहले तो आ रीत में तमने पहले तो तमने एक ख्याल होवो जोईए कि अविभाज्य संख्या कई है बराबर तो तमने कई ख्याल हो कि जे संख्या ने अपने निशेष भांगी सकता नहीं संख्या ने अविभाज्य संख्या कहेवामां आवे छे एटले कि जेना भाग पाड़ी सकाता नथी तेमां कई कई संख्या होशे तो कि एक सॉरी बे त्रण पांच सात नौ अगियार सॉरी बे त्रण पांच सात पछी अगियार तेर सत्तर ओगणीस पछी आवशे तेवीस एटले एवी बधी संख्या सौ सुधी आपणे लखी शकाय बराबर तो अविभाज्य अवयवीकरण की मदद थी आपणे वर्गमूल शोधवुं छे
हाई जो आप तो पहले तो आप अविभाज्य अवयवी मदद शोधी हाँ तो तब सर रीत कही तो छत्रीस छत्रीस हम आ छत्रीस आप वर्गमूल शोधे ए पाछू पर अविभाज्य अवयवीकरणनी मदद है बराबर। तो पहले शूँ करव पड़े आप छत्रीस अवयव पड़ा पड़े बराबर। तो आप चलो आप छत्रीस अवयव पा अँ छत्रीस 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 को भाग आ छत्रीस बे वे भाग आ तो अँ कला होते तो अठार दू ने छत्रीस ए अठार मैं अँ हाँ जो हे अठार ने आप बे वे भागी सकते बराबर। तो हे अठार ने बे वे भागी सकते शू आ नौ आयाल आयो हाँ नौ ने अपने जी सकते कि नौ ने बे वे भागी सका तो नहीं तो हमें शूँ करव पड़े आप नौ ने त्रण वे भागव पड़े तो तरह तेरी नौ अँ शू मिलू त्रण मिलू हाँ त्रण ने कई संख्या वे भांगी सके तरह ने तन वे भांगी सके शू आ एकू ने त्रण तो आना आप अवयव शूँ मिला छत्रीस अवयव तो छत्रीस बराबर आप शू अवयव मिला तो कि बे गुणिया बे गुणिया त्रण गुणिया त्रण आ तो आप खाली छत्रीस अवयव मिला है बराबर। अवयव अवयव पहला आप छत्रीस हाँ आप वर्गमूल शोध है वर्गमूल बराबर छत्रीस वर्गमूल तो छत्रीस वर्गमूल में शूँ करवा जो अँ तुम जी सको कि अँ बे जोड़ी बनी बे एक जोड़ी बनी अँ त्रन एक जोड़ी बनी बराबर। जो जोड़ी बनी है जोड़ी जोड़ी ने एक ज वक्त लखवा हाँ जो बेनी आ बेनी जोड़ी बनी है तो आप लखीए तो बे त्रन एक जोड़ी बनी तो आप लखी त्रन आ बे गुणाकार करें शूँ मैं जवाब छ तो अँ छत्रीस वर्गमूल शूँ थे तो छत्रीस वर्गमूल थे छ बराबर। जोड़ी बनाव जो जोड़ी बनती हो तो एक वक्त संख्या ने लखवा जो अँ बे जोड़ी बनी तो आप संख्या ने एक ज वक्त लखवा अँ जो तरह बे जोड़ी बनी तरह एक जोड़ी बनी है तो तन तो आप तक अँ एक वक्त ज लखवा बराबर। तो अँ शू मिलू अपने छ मिलू ख्याल आयो तो आप छ बराबर। हाँ आप जो आग तो आग आप बी संख्या जो एक्जाम्पल तरीके अपने आप बीजी संख्या ली धारी एक तो बीजी संख्या तरीके आप धारी कि हलो आप सड़तालीस अँ सत्तालीस तो अविभाज्य संख्या है हाँ आप जो बेतालीस हलो बेतालीस है बेतालीस अपने वर्गमूल शोधवे हाँ जो तक कदाच ख्याल आ जाता है बराबर। तो आप बेतालीस संख्या है बेतालीस संख्या ए वन अपने वर्गमूल निकल से ए बेतालीस पूर्ण वर्ग संख्या है तो पहले एना तमने तमने ख्याल होवो जरूरी है। आगना लेक्चर में आप जो लग्या कि बेतालीस है ये पूर्ण वर्ग संख्या न हो केम के आप जुं तो बेतालीस वर्ग में जो आप जो आप फरी दर्शाए जो अँ एक वर्ग शूँ थाय एक वर्ग एक थाय बे वर्ग शूँ थाय तो चार थाय त्रण वर्ग तो नौ चार वर्ग तो कि सोल पाँच वर्ग तो पच्चीस छ वर्ग तो कि छत्रीस सात वर्ग तो कि ओगणपचास आठ वर्ग तो चौसठ पची नौ वर्ग तो एक्यासी और दस वर्ग तो के सौ हाँ तुम जी सको अँ एकम क्यों है अपने से वर्ग बेतालीस वर्गमूल शोधवु है तो तुम जी सको एकम वर्ग बे हाँ तुम अँ जी सको अँ एक वर्ग में क्या बेस आए कि अँ एकम अंक में क्या क्या बे स्थान में आए तो तुम जी सको अँ क्या बे स्थान आत नहीं तो आना पर आप कही सकते कि बेतालीस पूर्ण वर्ग संख्या नहीं बराबर। पीछे आप जाइए कि पिस्तालीस जुए जो पिस्तालीस में आप जुए ओगन पचास जुए ओगन पचास बराबर। हाँ तुम ओगन पचास पकड़ो बराबर ओगन पचास तुम लियो तो ओगन पचास में एकम अंक शू है तो ओगन पचास में एकम अंक तुमने नौ देखाश हाँ बराबर नौ देखाय से तो हमें आम कोईपण संख्या है यहाँ तुम जो कि एकम अंक नौ तक क्या देखाय से तो हाँ देखाय से अँ एकम अंक नौ है अँ पर एकम अंक नौ है एट शू था तो अँ ओगन पचास आया ओगन पचास एट के अपने पूर्ण वर्ग संख्या है तेज अपने वर्गमूल निकल से हाँ आप जो ओगन पचास तो ओगन पचास अवयव शूँ पड़ से तो आप जो अँ ओगन पचास है बराबर ओगन पचास को भाग आ तो ओगन पचास तो सात वे भाग आ शू हाँ सात सत्यू सत्यू ओगन पचास अँ सात एक सात ये शूँ आ एक तो ओगन पचास बराबर आप शू अवयव मिला तो ओगन पचास बराबर आप सात गुणिया सात अवयव मिला आ तुम जी सको कि सात की केटली जोड़ी बनी सात में एक जोड़ी बनी है आप नियम अनुसार शूँ थे ओगन पचास वर्ग में शोधूँ तो सात की बे जोड़ी बनी तो अँ कोईपण संख्या एक लखवा सात लखवा अरे ओगन पचास वर्ग में शूँ थे तो ओगन पचास वर्ग में थाय सात बराबर। हजी तमने कदा स्पष्ट ख्याल आए एना माटे हजी आपणे एक एक्जाम्पल ले लीए हाँ आप ले लीए चौसठ बराबर चौसठ ने आपणे मोटी संख्या ले लीए बराबर मोटी संख्या आप कही लीए तो आप छ सौ पच्चीस लई सकाय पछी चौसठ बसो सोल लई सकाय बसो छप्पन लई सकाय बराबर लीए आपणे बसो छप्पन हालो आ बसो छप्पन छे बराबर ए संख्या आपणे वर्गमूल शोधवुं छे तो तब जो पहले तुम विचार कि आ संख्या पूर्णवर्ग संख्या है कि नहीं जो पूर्णवर्ग संख्या में पहले शूँ जुवा एकम अंक छ है तो आज जब जवाब मिलो एम एकम अंक क्या छ है तो हाँ अँ छ बराबर अट्ले एक जगह छूँ पी बी जगह छ एकम अंक बी जगह में छ है आ संख्या पूर्णवर्ग संख्या है आप जी सकते हैं आना आप अवयव बाणी बराबर छ बसो छप्पन
बसो छप्पन, तो बसो छप्पन ने बे वडे भागी सकाय, तो आ बे वडे भागी सकाय, तो अँ जवाब केटलो आवशे, तो के बसो छप्पन भाग्य बे करीए आपणे, तो बे एकु बे, जीरो पाँच बे दू चार एक सोर, तो बैठा सोर, तो जवाब शूँ आवशे, तो कि एक सौ ने अठावीस आवशे। आ एक सौ अठावीस है बे वडे भागी सकाय, तो हाँ भागी सकाय, तो कई संख्या वडे भागी सकाय, तो कि चौसठ वडे भागी सकाय, चौसठ दू एक सौ अठावीस बराबर। हाँ चौसठ है बे वडे भागी सकाय, कि हाँ तो भागी सकाय, तो शूँ जवाब आवशे, तो बत्रीस आवशे, बत्रीस दू चौसठ। हाँ बत्रीस है बे वडे भागी सकाय, तो हाँ भागी सके, तो जवाब शूँ आवशे, तो कि सौ दू बत्रीस, सौ ने बे वडे भागी सके शूँ आवशे, आठ आवशे, बे ने भागी सके शूँ आवशे, चार आवशे, એ બેને ભાગી શકે શું આવશે, બે આવશે, બેને એક વડે ભાગી શકે જવાબ શું આવશે, આ આવશે બરાબર। તો અમે બસો છપ્પનના કેટલા આવ્યો ભાઈરા જોઈએ, તો બસો છપ્પનના બે એક બે ત્રણ ચાર પાંચ છ સાત ને આઠ વખત બેના આપણે ભાગ ભર્યા છે બરાબર। તો લખી અહીંયા એક ગુણ્યા બે ચાર પાંચ છ સાત ને આઠ, આ સોરી બરાબર આઠ વખત આપણે બેના ભાગ ભર્યા। આ આપણે જોડી બનાવીએ બરાબર, જોડી જોડી કેટલી, બે બેની જોડી બનાવીએ, તો આ એક જોડી બની, આ બે જોડી બની, ત્રણ જોડી બની અને ચાર જોડી બની બરાબર। હા આપણે બસો છપ્પનનું વર્ગમૂળ શોધતા હોય, બસો છપ્પનનું વર્ગમૂળ તે જોડી માટે જે જોડીમાં જોડી જોડી બની જોડી એના માટે કોઈ પણ એક સંખ્યા લખવાની, અહીંયા બે જોડી બની એના માટે આપણે એક જોડી બે સંખ્યા લખીએ, બેની લખીએ, અહીંયા બીજી બીજી જોડી બની એના માટે કોઈ પણ એક સંખ્યા લખીએ, ત્રીજી જોડી બની એના માટે કોઈ પણ એક સંખ્યા લખીએ, ચોથી જોડી બની એના માટે કોઈ પણ એક સંખ્યા લઈએ, તો આને આપણે ગુણાકાર કરીએ, તો બે દુ ચાર ગુણ્યા બે દુ તો કે ચાર, હા ચોકી ચોકે તો સોળ, હા તો બસો છપ્પનનું વર્ગમૂળ કેટલું થાય, તો બસો છપ્પનનું વર્ગમૂળ થાય સોળ। તો આ હતું આપણી અવિભાજ્ય અવયવીકરણની મદદથી વર્ગમૂળ શોધવું બરાબર। આ તમને સ્પષ્ટ ખ્યાલ આવ્યો કે આપણે આ કેવી રીતે વર્ગમૂળ શોધવું બરાબર। તો મિત્રો આજે તો આ લેક્ચરમાં છીએ, તો આપણે અહીંયા સુધી રાખીએ કે અવિભાજ્ય અવયવીકરણની મદદથી વર્ગમૂળ શોધવા સુધી આપણે અહીંયા સુધી રાખીએ। હવે ભાઈ આગળના લેક્ચરમાં આવે છે સ્વાધે છ પોઈન્ટ ને ચાર બરાબર, સ્વાધે આગળના લેક્ચરમાં આપણે જોશું સ્વાધે છ પોઈન્ટ ને ત્રણ। તો આગળના લેક્ચરમાં આપણે છ પોઈન્ટ ત્રણ વિશે અભ્યાસ કરશું બરાબર। પહેલાં તો તમને છે ને પૂર્ણવર્ગ સંખ્યા બનાવતા તમને ખબર હોવી જોઈએ કે કઈ પૂર્ણવર્ગ સંખ્યા છે, એટલે કેનો વર્ગમૂળ નીકળશે તમને સ્પષ્ટ ખ્યાલ હોવો જરૂરી છે। એના માટે તમે આ યાદ રાખી શકો છો બરાબર, એટલે કે એકથી દસનો તમને વર્ગ તમને આવડવું જોઈએ, એના એ આવડશે તો તમને તમે અંદાજ લગાવી શકશો કે આ સંખ્યા પૂર્ણવર્ગ છે કે નહીં બરાબર। તો અહીંયા સુધી આપણે રાખીએ, હવે આપણે આગળના લેક્ચરમાં છ પોઈન્ટ ત્રણ વિશે અભ્યાસ કરીશું બરાબર। તો જય હિન્દ અસ્તુ।